दोस्तों ये देखिए, बकरे को घर का रोटी दिया गया है और आज इनको पहली बार पूरा रोटी दिया गया है। इसके पहले इनको रोटी तोड़ करके दिया जाता था तो बड़े ही आराम से मज़े से खा लेते थे। इनको रोटी खाने का शऊर नहीं है। जैसे कि अक्खा रोटी देखिए, ये खा नहीं पा रहे हैं। देखिए कहीं नीचे गिर जा रहा है तो उसको उठा नहीं पा रहे हैं। और ये देखिए, रोटी को हमने तोड़ दिया तो फिर देखिए क्या मज़े से खा रहे हैं। चूँकि इनको शुरू से रोटी तोड़ करके खिलाया गया है। जब से रोटी खाने शुरू किए हैं तब से रोटी तोड़ करके खिलाया शुरू की दिया जा रहा था इनको। अब जो है कि इनको अक्खा देने की कोशिश किया जा रहा है, लेकिन ये खा नहीं पा रहे हैं तो मैंने रोटी तोड़ दिया है। देखिए किस तरीक़ा से मज़े से खा रहे हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल पर नया, चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।